अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपके। आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार है। आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। आज की जो मेरी रेसिपी है वो चिकन मलाई बोटी है, बहुत ही अच्छी है। चलिए जी, हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। मैरिनेशन के लिए चिकन लिया है मैंने, 1 किलो चिकन लिया है। ये इसको इस तरह हमने काट लिया है, बोनलेस चिकन है सारा। ये देखिए, अब हम इसमें अपने मसाला डालते हैं। नमक डाल दूंगी मैं 1 खाने का चम्मच। ये मैंने बनाई है हरा धनिया, हरी मिर्च, इसको मैंने पेस्ट बना लिया है। ये डाल देंगे, 2 खाने के चम्मच डाले हैं तकरीबन। ये क्रीम है, आप घर की मलाई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी 3 खाने के चम्मच हैं। मैंने दही डाला है इसमें, ये भी 3 खाने के चम्मच है। अदरक लहसुन का पेस्ट 2 खाने के चम्मच है। ये भर के मैंने 1 डाला है, पर ये 2 खाने के चम्मच है। धनिया पाउडर 1 खाने का चम्मच। गरम मसाला, ये भी 1 खाने का चम्मच। काली मिर्च आधा खाने का चम्मच। इसको थोड़ा मिक्स करेंगे। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं हर रेसिपी आपको दे सकूं। तो इसमें मैं कॉर्नफ्लावर डालूंगी, भर भर के ये हमने डालने हैं। 2 खाने के चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर के डाले हैं, भर भर के। इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए, यानी मैंने मिक्स कर लिया अच्छे से इसको। ये बहुत ही आसान है बनाना, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी बनेगी ये। अब मैं इसमें नींबू डालूंगी एक। नींबू डाल के इसको मिक्स कर देंगे। वैसे आप इसको ओवरनाइट जो है मैरिनेट करें, पर मैंने इसको 2 घंटे के लिए मैरिनेट किया था। 2 घंटे भी इनफ है, पर ओवरनाइट ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। ये मैरिनेट कर लिया है अब हमने। हम अब आगे इसको अपने स्टिक्स में लगाते हैं। ये ऑयल डाला है मैंने, ये भी 2 से 3 खाने के चम्मच आप इसमें ऑयल डालेंगे। मिक्स कर लेंगे इसको। मैं इसको शाशलिक स्टिक्स पे लगाऊंगी। अगर आपके पास सीख की हैं तो आप उस पर भी लगा सकते हैं, लेकिन इस पर भी बन जाती है। ये देखिए, मैं इसको ऐसे लगा दूंगी इसमें। इसको परोल लेना है अच्छे से हमने। थोड़े से फासले पे रखेंगे। ये देखिए, ऐसे ही मैंने सारी लगा लेनी है। ये देखिए, मैंने सारी लगा के तैयार कर ली हैं। अब हम इसको पकाते हैं। तवा लिया मैंने, इसमें मैं ऑयल डालूंगी थोड़ा सा।
ऑयल को मैंने अच्छे से लगा लिया तवे पे चारों तरफ। स्टिक्स में ऐसे इसके ऊपर रख दूँगी। ये देखिए हमने इसको सेट कर दिया है। थोड़ा सा ढाँप देंगे इसको ताकि अंदर तक पक जाए अच्छे से। फिर इसकी साइड पलटेंगे और ये इसकी जो मैरिनेशन वाले बाकी चीज़ बची थी वो हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा, ताकि अच्छे से फ्लेवर आ जाए इसमें। ढाँप देंगे, साइड पलट लेंगे इसकी। ये देखिए इस तरह से साइड पलट लेनी है। साइड पलटने के बाद भी इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ी सी ग्रेवी मैरिनेशन वाली। दूसरी साइड से पकाएंगे ऐसे। ढाँप देंगे। देखिए वो पक चुकी थी और अब हमने वही स्टिक्स जो हैं उठा के हमने ये चूल्हे के ऊपर हमने इसको सेक लगाना है ताकि इसमें थोड़ा स्मोकी फ्लेवर आ जाए। ऐसे आराम आराम से थोड़ा थोड़ा सा सेक देंगे इसको। चलिए ये देखिए तैयार हो चुकी है हमारी। इसी तरह हमने सारी तैयार कर लेनी है। आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। हमें लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।